बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। दरूदुस्सलाम उस अजीम हस्ती पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है। तो हज़रात ग्रामी ख्वाब में छींक मारने की ताबीर। तो अगर आप देखें कि आपने ख्वाब में छींक मारी है तो ये दलील है कि दिली ख्वाहिश पूरी होगी। ये दलील है कि दिली मुराद बहुत आसानी से पूरी होगी। उसके बाद ज़िंदगी में आराम आएगा, राहत आएगा और ज़िंदगी में खुशियाँ आएंगी। तो हज़रात गिरामी ये बहुत अच्छा ख्वाब है। तो इंशाअल्लाह फिर हाज़िर होंगे किसी मुख्तसर वीडियो के साथ, किसी और ताबीर के साथ। जज़ाकल्लाह।